दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल स्वास्थ्य एवं वास्तु टिप्स को और साथ ही दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आप पा सके हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों हिचकी आने के कई कारण हो सकते हैं। लगातार हिचकी आना भी एक तरह की बीमारी है। वैसे तो हिचकी आना एक आम बात है और ये किसी को भी कहीं भी आ सकती है। हिचकी को लेकर आप काफ़ी परेशान हो जाते हैं, लेकिन कई बार हिचकी को रोक पाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो आज हम आपको कुछ ऐसे आसान उपाय बता रहे हैं जिनके उपयोग से हिचकी तुरंत रुक जाएगी। सबसे पहला तरीका है दोस्तों, ठंडा पानी पिए। हिचकी आने पर तुरंत एक गिलास ठंडा पानी पिए। अगर इससे भी हिचकी नहीं रुकती तो आइस क्यूब्स मुंह में रखकर धीरे धीरे चूस लें। दूसरा तरीका है दोस्तों, नींबू को चबाना। अगर किसी वजह से हिचकी आ रही है तो नींबू चबाकर भी हिचकी रोक सकते हैं। नींबू का 1/4 टुकड़ा काटकर मुंह में डालें, फौरन हिचकी में आराम आ जाएगा। अगला उपाय है अचानक से ध्यान भटकाना। विशेषज्ञों का कहना है कि जब हिचकी आए और उसी समय कोई आपको हैरान कर देने वाली बात बताए तो इससे भी हिचकी रुकने में मदद मिलती है। दरअसल ध्यान भटकने से भी हिचकी रुक जाती है। इसके अलावा काली मिर्च का भी आप उपयोग कर सकते हैं। 3 काली मिर्च, थोड़ी सी चीनी या फिर मिश्री का 1 टुकड़ा मुंह में रखकर चबाएं और उसका रस चूसते रहें। आप चाहे तो थोड़ा सा पानी पी सकते हैं, इससे तुरंत हिचकी बंद हो जाती है। तो दोस्तों ये थे बहुत ही आसान से उपाय हिचकी रोकने के। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी अपनी राय अवश्य दें। अगर आपको हमारी ये वीडियो फायदेमंद लगी तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें। साथ ही लाइक एंड कमेंट करके इस वीडियो के बारे में अपना फीडबैक भी दें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपकी स्क्रीन पर जो यूट्यूब चैनल का लोगो दिख रहा है, आप इस पर क्लिक करके भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।